आज हमारे गांव के एक बैंक में से 1 करोड़ रुपए 2 चोर चोरी करके भाग गया और वो इस रास्ते से आ रहे हैं, लेकिन चोरों को पता नहीं था कि इस रास्ते पर बोलार्ड और एक गेट लगाया गया चोरों को पकड़ने के लिए। लेकिन चोर किस गाड़ी में आ रहा है, चलिए देखते हैं। लगता है चोर इसी गाड़ी में आ रहा है, पर उसे देखने से पहले मुझे पता है आप मेरी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब नहीं करोगे, फिर भी दिल से दुआ करते हैं, भगवान जो भी मेरा यह वीडियो देख रहा है उसका माता पिता को हमेशा स्वस्थ और सुखी जीवन दे। अगर आप अपने माता पिता को दिल से प्यार तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।